Kids time. Welcome to my channel. Bird's name Eagle. E-A-G-L-E Eagle. ईगल को हिंदी में चील कहते हैं. Hen H-E-N hen. hen को हिंदी में मुर्गी कहते हैं. Parrot P-A-R-R-O-T पैरट. पैरट को हिंदी में तोता कहते हैं. बुलबुल B-U-L-B-U-L बुलबुल. बुलबुल को हिंदी में बुलबुल कहते हैं. स्पैरो S-P-A-R-R-O-W स्पैरो. स्पैरो को हिंदी में गोरैया कहते हैं. वुडपेकर W-O-O-D-P-E-C-K-E-R वुडपेकर. वुडपेकर को हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं. पिकॉक P-E-A-C-O-C-K पिकॉक. पिकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं. मैना M-Y-N-A-H मैना. मैना को हिंदी में मैना कहते हैं. आउल O-W-L आउल. आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं. डक D-U-C-K डक. डक को हिंदी में बत्तख कहते हैं. क्रो C-R-O-W क्रो. क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं. स्वान S-W-A-N स्वान. स्वान को हिंदी में हंस कहते हैं. क्रेन C-R-A-N-E क्रेन. क्रेन को हिंदी में सारस कहते हैं. पिजन P-I-G-E-O-N पिजन. पिजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं. ऑस्ट्रिच O-S-T-R-I-C-H ऑस्ट्रिच. ऑस्ट्रिच को हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं. Like, share and subscribe to my YouTube channel.